आज हम देखेंगे हिकअप यानी हिचकी है क्या। हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन या फिर प्रतिवर्धी क्रिया है। हमारे एब्डोमेन में डायफ्राम की मसल्स का कॉन्स्ट्रिक्शन इरेगुलर हो जाने से हमें हिचकी आती है। ज़्यादातर केसेस में यह 1, 2 या 4 बार होती है, लेकिन कभी-कभी यह लगातार 1 घंटे, 2 घंटे या फिर कई घंटे तक या फिर कई हफ्तों तक या फिर कई दिनों तक लगातार बार-बार चलती रहती है। इसके जो कॉजेज़ हैं वो हम देखेंगे होते हैं कि सबसे पहले अल्कोहलिक का सेवन करना और ओवर डाइट ले लेना, खाना जल्दी-जल्दी खा लेना, अत्यधिक तनाव या उत्तेजना अथवा स्मोकिंग आदि हो सकती है। इसके अलावा कई बार गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कंडीशन खराब होने पर भी हो जाता है। कॉन्स्टिपेशन होना भी एक इसका लक्षण है। ट्यूमर या फिर इन्फेक्शन भी संक्रमण के कारण भी होता है। किसी नर्व का डैमेज हो जाना अथवा कई बार कुछ दवाओं का सेवन भी हिचकी का कारण हो सकती है। यदि हम बात कर लेते हैं कि इसके ट्रीटमेंट में क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले कुछ मिनट की हिचकियाँ स्वतः ठीक हो जाती हैं, लेकिन अगर हिचकी बहुत ज़्यादा हो तो इसका उपचार किया जा सकता है। इससे घरेलू उपाय भी हैं, जैसे घरेलू उपाय में ठंडा पानी पीना चाहिए अथवा ठंडे पानी के गरारे किए जा सकें, या फिर बर्फ़ का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसना चाहिए, जिसमें माइंड डिस्टर्ब होगा। क्या होगा? जिसमें माइंड डिस्टर्ब होगा और हिचकी बंद हो जाएगी। ठंडे पानी को आगे की ओर झुककर एक एक घूंट लेकर पिया जाना चाहिए, अथवा इसके अलावा गहरी सांस लें और सांसों को थाम कर रखा जाए। मुंह व नाक से सांस बाहर ना निकल पाए, इससे ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से माइंड डिस्टर्ब होता है और हिचकी बंद हो जाती है। इस क्रिया को 3 से 4 बार दोहराया जा सकता है। इससे भी ना सही हो तो एक घरेलू उपाय और है। 1 चम्मच शुगर मुंह में लेकर 5 सेकंड तक मुंह में रखें और फिर 1 गिलास पानी के साथ गटक जाएं। इससे वाइगस नर्व स्टिमुलेट होती है और हिचकी बंद हो जाती है। लेकिन घरेलू उपाय से आराम ना मिले तो एलोपैथिक ट्रीटमेंट किया जाता है, जैसे कि इसमें हम क्या लेते हैं, सिरप लेते हैं। ध्यान देना है कि जो डॉक्टर के पास जाते हैं, ज़्यादातर कुछ समस्या हो जाती है तो वो क्या देते हैं, सिरप देते हैं। सिरप में लिख देते हैं, जैसे सिरप, सिरप में होता है RID। RID यानी एनेस्थेटिक विथ एंटा एसिड सस्पेंशन होता है, इसका नाम ही है। इसे 2 चम्मच लेना चाहिए सुबह शाम। जैसे मान लीजिए इसके स्थान पे ये नहीं है तो सिरप हमें लेना चाहिए एसिकेन की। किसकी? एसी कैन सिरप आती है। 2 चम्मच दिन में 3 बार पीनी चाहिए, ठीक है। और साथ में, इसके साथ में एक टेबलेट लेना चाहिए, जो कि टेबलेट का नाम है ड्रोटिन DS। क्या नाम है? ड्रोटिन DS। इसमें ड्रोटावेरिन 80 mg पाया जाता है। सुबह शाम दी जा सकती है ताकि हिचकी की वजह से पेट में तकलीफ ना हो। इसके अलावा मसल्स रिलैक्सेशन के रूप में टेबलेट लियोफेन दिया जाता है। किसके लिए? मसल्स रिलैक्सेशन के लिए लियोफेन दिया जाता है, जिसमें वेसिक्लोफेन 10 mg पाया जाता है। सुबह शाम 2 बार देनी चाहिए। कितने बार? 2 बार। अगर उपयुक्त उपचार में आराम ना हो तब इंजेक्शन लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है? इंजेक्शन लगाया जाता है। इंजेक्शन क्या होता है? ड्रोटीन 2 ml का होता है। ड्रोटीन 2 ml
जिसमें होता है ड्रोटावेरिन हाइड्रोक्लोराइड 40 mg मांसपेशियों में लगाया जा सकता है। इसके बाद इससे भी एक साथ में इंजेक्शन दिया जाता है जिसका नाम है मेगाटिल। क्या नाम है? मेगाटिल। इसमें होता है क्लोरप्रोमाजीन 50 mg। इसमें कॉम्बिनेशन होता है क्लोरप्रोमाजीन 50 mg 2 ml का होता है, मांसपेशियों में लगाया जा सकता है। तथा साथ में क्या देते हैं? एक टेबलेट देते हैं। उस टेबलेट का नाम होता है क्लोजीन जिसमें क्लोरप्रामाजीन जिसका इंजेक्शन है उसी का टेबलेट देते हैं। सुबह शाम 2 टाइम दिया जा सकता है। इतना प्रोसेस करने के बाद हिचकी समाप्त हो जाती है।